हाय गाइस, वेलकम बैक टू अनदर व्हाट आई एट इन अ डे। सो दिन शुरू किया ढेर सारा पानी के साथ एंड हियर इज माय ब्रेकफास्ट। आई मेड पोहा टुडे। मैंने ना पहली बार पोहा में बीन्स डाला था एंड इट वाज सो गुड दैट आई एम मेकिंग इट अगेन। और यहाँ है आइस्ड कॉफी एंड रेड लेस। आपको पता होगा कि आई लव रेड लेस, सो काफी टाइम बाद खा रहा था। बहुत इंजॉय किया मेरा ब्रेकफास्ट एंड देन लेटर आई एट दिस राइस क्रैकर या राइस केक। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है ये मेरे को। मैंने ना ये रिसेंटली लेके आया था फ्रॉम सफदरजंग एंड इट टेस्ट अमेजिंग। एंड देन आई मेड माई सेल्फ अ ग्रीन जूस क्योंकि ऐसा ही कुछ नया ट्राई करने मन था। बट यू कैन टेल बाय माई एक्सप्रेशन दैट मेरे को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। मे बी आई डिडंट नो हाउ टू मेक इट। एंड फॉर माई डिनर टुडे आई हैव आलू का पराठा विद लॉट्स ऑफ क्यूकम्बर और चिली पिकल